तो मेरा नमस्कार। नमस्कार। मेरा नाम नीतू नलवा है। मुझे 5 साल पहले निमोनिया हुआ था और 2-3 चीज़ें सारी इकट्ठे हो गई थी। और मुझे क्या होता था कि एक तो मुझे खांसी इतनी होती थी, 2 कदम चलना बहुत मुश्किल हो जाता था और सीढ़ियाँ चलना तो मेरे लिए मतलब एक चुनौती थी कि मैं कुछ नहीं कर पाती थी। खांसी से मैं इतनी दुखी हो गई थी। इवन मेरे हस्बैंड, जब भी मैं खांसती थी तो मेरे हस्बैंड मुझे देखते थे और वो बोलते थे तू फिर शुरू हो गई। और मुझे इतना बुरा लगता था कि मैं लोगों के बीच में जाना पसंद नहीं करती थी। लेकिन फिर मेरा पथरी का ऑपरेशन भी हुआ। उसके बाद मुझे गैस्ट्रिक की प्रॉब्लम इतनी ज़्यादा होने लगी और मुझे क्या होता था कि वॉमिटिंग होती थी, खाना डाइजेस्ट नहीं होता था। 3-3 दिन मैं सर दर्द से परेशान रहती थी, वॉमिटिंग कर करके बुरे हाल होते थे। लेकिन एक दिन ऐसा हुआ कि सुरेश सर आए मेरे पास, मेरे ऑफिस में। मेरा एजुकेशन का सेंटर है साई इंस्टीट्यूट। तो वो आए वहाँ पर और मैंने फेसबुक पे ये प्रोडक्ट देखे थे, लेकिन मुझे कंपनी का नाम नहीं पता था क्या है क्या नहीं है। मैंने उनको यही पूछा, मैंने कहा भैया आप ये काम कर रहे हो? उन्होंने बोला हाँ। मैंने कहा मुझे भी चाहिए क्योंकि मेरी बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। और अब मैं 4-5 मंजिला सीढ़ी आराम से चढ़ती हूँ और सबको भी पता है कि मैं सबके साथ ही जाती हूँ, हम लोग फील्ड में साथ ही जाते हैं। और खांसी मेरी बहुत कम हुई है, 2 मंथ में ले चुकी हूँ। अभी मैं जो 2 मंथ की मैंने और ली है, मैंने सोचा कि मैं 4 मंथ कंप्लीट कर लूँ, मुझे अच्छे रिजल्ट मिले। सबसे बड़ी खुशी की बात यह है कि मेरा बेटा बहुत खुश है क्योंकि वो मुझे जब भी देखता था तो वो बहुत परेशान होता था, मम्मा आपकी प्रॉब्लम कब ठीक होगी। तो मुझे तो ये प्रोडक्ट इतना, मैं क्या बोलूँ, मतलब मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ कि इसके ऊपर मुझे ये लग रहा है कि मेरी तरह पता नहीं कितने लोग परेशान हो रहे हैं। तो मैं अपने जितने भी मेरे जान पहचान के लोग हैं, मैं सभी को बोलती हूँ कि एक बार आपको भी ट्राई करना चाहिए। थैंक यू।